मैं तो कहता हूँ इधर ही कुर्सी डाल के बैठ जाते हैं। क्या मेरी जबरदस्त वाटरफॉल है। मजा आ गया। हाँ जी, एंजॉय कर रहे हैं। वाटरफॉल का मजा ले रहे हैं। मैं तो कहता हूँ इधर ही कुर्सी डाल के बैठ जाते हैं। वही तो बेस्ट पार्ट दिस इज द बेस्ट पार्ट इन योर पार्ट। हाँ बड़ी जगह से मिल गया आगे पहुंचेंगे बहुत बड़ी अच्छी जिंदगी Yeah, I was actually thinking the same. It's going to be a tough hike, but you can go all the way up. Coming from the base.